नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में बात करेंगे सर्दी जुकाम खांसी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू उपाय लेकर आए हुए हैं। ऐसा काढ़ा जिसे लेने से आपकी समस्या में आराम होगा। अदरक लेना है, तुलसी का पत्ता, एक पट्टी गुड़, मरीच और लवंग। एक गिलास छोटे गिलास में पानी लेना है और इन पांचों सामग्रियों को डालकर उसका काढ़ा बनाना है। दोस्तों, यह जो काढ़ा है, सर्दी जुकाम की समस्या हो, खांसी की समस्या हो या आपकी इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर हो, इन सब समस्या में बहुत ही फायदेमंद है। जब काढ़ा उबल कर आधा हो जाए तो आपको जो है काढ़े को छान लेना है और छान कर जो है दोस्तों, आप इसे दिन में 2 बार सुबह और शाम को इसका सेवन करें। इसके सेवन से जो है आपके सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। यह आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों द्वारा बनाया गया काढ़ा है जो सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। आपके कई रोगों को दूर करेगा।